सिलचर सुपरफास्ट एक्सप्रेस 6 दोस्तों मैं आज नंबर प्लेटफॉर्म में खड़गपुर आज स्टेशन के थी। बाहर हूँ। कृपया ध्यान दें, ये गाड़ी आपका संख्या बस स्टैंड की साइड से निकलता है उधर। 12515 टाउन ये देखो कोयम्बटूर रेलवे का सिलचर कंस्ट्रक्शन काम चल रहा सुपरफास्ट है एक्सप्रेस खड़गपुर का डिवीजन का, प्लेटफॉर्म क्रमांक 6 फुट ओवर पर ब्रिज आ का। रही है। सो For the kind आप attention देख of the सकते हो passengers, इतना बड़ा train फुल number कहीं भी बैरिकेडिंग नहीं है और 12515 कंस्ट्रक्शन काम down चल रहा है इस तरह से। Coimbatore Silchar पूरा खुला हुआ Superfast है Express चारों तरफ से, is arriving on कोई भी platform चपेटे में number आ सकता है। 6. অনুগ্রহ করে শুনবেন, গাড়ি और रेलवे को সংখ্যা सोचना चाहिए इस पे। 12515 बस টাউন बैरिकेडिंग हो, इनके কোয়েম্বাটোর भी सिविलियन सिलचर इंजीनियर होंगे, सुपरफास्ट एक्सप्रेस आर्मी 6 का नंबर सर्टिफिकेट लिया होगा मुझे प्लेटफॉर्म में लगता है। আসছে। कृपया कहीं कहीं ध्यान दें, बैरिकेडिंग नहीं है, गाड़ी संख्या भीड़ मत करो। 12515 ये भी देखो टाउन कितना जाम है। कोयम्बाटोर सिलचर